नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे टॉपिक के बारे में जो भारत के फ्यूचर फाइटर जेट्स के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। दरअसल हम बात करेंगे जनरल इलेक्ट्रिक के F414 जेट इंजन प्रोग्राम के बारे में और साथ ही उनके द्वारा एमका मार्क 2 इंजन को लेकर रखे गए नए प्रस्ताव के बारे में भी बात करेंगे। दोस्तों, हमारे तेजस मार्क 2 और एमका मार्क 1 के लिए जो जनरल इलेक्ट्रिक का F414 इंजन सिलेक्ट किया गया है, उसकी डील मार्च 2025 तक फाइनलाइज होने की उम्मीद है। हालांकि इस डील को शुरुआत में $1 बिलियन में तय किया गया था, लेकिन जनरल इलेक्ट्रिक ने अब इसकी कीमत को $500 मिलियन बढ़ा दिया है। अब ये डील हमें $1.5 बिलियन की पड़ेगी और इस प्राइस हाइक के कारण हमें इस डील में देरी देखने को मिल रही है। इस डील के तहत 99 इंजन्स को भारत में मैन्युफैक्चर किया जाएगा, जिसमें 80% टेक्नोलॉजी ट्रांसफर भारत को मिलेगा। दोस्तों, F414 GE-INS-6 इंजन जनरल इलेक्ट्रिक के F414 इंजन का एडवांस वेरिएंट है, जो स्पेसिफिकली भारत की रिक्वायरमेंट्स के हिसाब से डिजाइन किया जाएगा। ये इंजन अप्रोक्सीमेटली 98 किलो न्यूटन का थ्रस्ट जनरेट करेगा, जो कि एमका मार्क 1 और तेजस मार्क 2 की रिक्वायरमेंट्स को पूरा करने के लिए कैपेबल होगा। लेकिन दोस्तों, अब जीई की तरफ से एक नया प्रपोजल सामने आया है, जो कि जनरल इलेक्ट्रिक के ऑफिशियल्स के अनुसार भारत के फ्यूचर प्रोजेक्ट्स जैसे कि एमका मार्क 2 के लिए गेम चेंजर साबित होगा। दरअसल जीई के सीनियर ऑफिशियल्स ने मीडिया को बताया है कि उनका प्लान सिर्फ F414 इंजन को भारत में मैन्युफैक्चर करने का नहीं है, बल्कि वे लोग F414 GE-INS-6 इंजन के सक्सेसर पर भी काम करना चाहते हैं और इसके लिए वे GTRE यानी कि गैस टरबाइन रिसर्च एस्टेब्लिशमेंट के साथ कोलैबोरेशन भी करना चाहते हैं। जीई के ऑफिशियल का कहना है कि जब एमका मार्क 2 की बात आती है तो भारत को एक 5th जनरेशन के इंजन की रिक्वायरमेंट होगी। इसके लिए वे GTRE के साथ एक नया हाई थ्रस्ट इंजन डेवलप करना चाहते हैं, जो कि अप्रोक्सीमेटली 24,700 पाउंड का थ्रस्ट जनरेट करेगा, जो कि लगभग 110 किलो न्यूटन होता है। इस कोलैबोरेशन से भारत को शेयर्ड इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी राइट्स का ऑप्शन भी दिया जाएगा, जिससे फ्यूचर में इस टेक्नोलॉजी का यूज करके हम अपने इंडिजीनियस प्रोग्राम्स को और एडवांस कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों, करंट सिनारियो में भारत जीई की परफॉर्मेंस से कम्प्लीटली सेटिस्फाइड नहीं है। तेजस मार्क 1A के लिए इंजन डिलीवरीज में डिले की वजह से डिफेंस एक्सपर्ट्स और स्टेक होल्डर्स की नाराजगी छोड़िए, इवन मेरी और आपकी तरह एक आम भारतीय नागरिक को भी जीई पर विश्वास करना मुश्किल होगा, क्योंकि जीई के द्वारा इंजन डिलीवरीज में जिस तरह के डिलेज किए गए हैं, उससे भारत के इंडिजीनियस फाइटर प्रोग्राम डायरेक्टली अफेक्ट हुए हैं, जिसके चलते आईएएफ को अभी तक तेजस मार्क 1A की डिलीवरी का इंतजार है। और अगर F404 इंजन की डिलीवरी सही समय से हो जाती तो अभी तक ज्यादा नहीं तो लगभग एक स्क्वाड्रन के करीब फाइटर जेट आईएएफ को डिलीवर हो चुके होते। इसलिए अब बड़ा सवाल ये है कि क्या फ्यूचर में जीई को ऐसे क्रूशियल प्रोजेक्ट्स में पार्टिसिपेशन का मौका मिलना चाहिए या फिर भारत को अब अल्टरनेटिव ऑप्शन पर फोकस करना चाहिए। क्योंकि दोस्तों, इंटरनेशनल डिफेंस कोलैबोरेशंस में ट्रांसपेरेंसी और टाइमली डिलीवरी बहुत इंपॉर्टेंट होती है, क्योंकि हम कोई ग्रोसरी तो नहीं खरीद रहे, यहाँ एक डिफेंस इक्विपमेंट को खरीदा गया है, जिसके टाइम से डिलीवर ना होने के कारण भारत पर सिक्योरिटी थ्रेट्स का खतरा बढ़ सकता है। इसलिए फ्यूचर में भारत को ऐसी डील्स करते वक्त इन फैक्टर्स को और सीरियसली कंसीडर करना चाहिए, ताकि आने वाले समय में हमें इस तरह की समस्याएं ना झेलनी पड़े। इस विषय में आगे क्या डेवलपमेंट्स होती हैं, हम आपको अपडेट करते रहेंगे। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका धन्यवाद और हाँ, कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं कि आप इस डेवलपमेंट के बारे में क्या सोचते हैं। तो मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर। जय हिंद।